बंदों को डाउट रहता है बहुत ज़्यादा कि जो हैंडल है ना, ठीक है, साइड वाइड में करने से ना बहुत ज़्यादा मतलब चू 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 आवाज़ करता है, ठीक है ना। वो चू चू वाला नहीं, मैं मतलब समझ जाओ, आवाज़ करता है चू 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 चू। तो भाई मैं इसका एक चीज़ आपको बता देता हूँ। देखो मेरा हैंडल कर रहा है, ध्यान से सुनो, नहीं कर रहा। भाई क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये पता है, आप सर्विस सेंटर में भी जाके पूछोगे ना, उनको भी नहीं पता चलता ये चीज़ें टाइट कर करके। जैसे मेरी यहाँ पे आप देख सकते हो, अब पता नहीं कैमरा एंगल सही है ख़राब हो, यहाँ पे आप देख सकते हो ये चीज़ें टाइट टाइट कर करके ना, जो यहाँ पे गरारियाँ होती हैं वो ख़राब कर देंगे आपकी, ठीक है। क्योंकि भाई उनको भी ज़्यादा नॉलेज नहीं होती। भाई सिंपल, जब आप अपनी चेन क्लीन करते हो ना भाई, घर पे क्लीन किया करो, ठीक है, ज़्यादा ही वर्थ इट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ना, यहाँ पे मेरे अलग सर, यहाँ पे देखो, यहाँ पे मिट्टी लगी, लेकिन यहाँ पे मिट्टी नहीं लगी, क्योंकि भाई यहाँ पे मैंने पता क्या किया, यहाँ पे चेन लूप मार दिया मैंने। तो ये जो फ्रिक्शन होता है ना, मतलब जो घर्षण सी होती है, ठीक है, वो कम हो जाती है। तो भाई आप भी कर सकते हो।